नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू एक्शन स्टडी पॉइंट। मैं हूं सौरभ शुक्ला। दोस्तों देखिए, 13 तारीख से आपका बिहार एसएससी का इंटर लेवल मेंस एग्जाम का टाइपिंग टेस्ट होने वाला है और आप लगातार टाइपिंग कर भी रहे होंगे और आप लगातार टाइपिंग करते भी रहिए क्योंकि आपके पास समय काफ़ी कम बचा हुआ है। तो देखिए, इस वीडियो में हम 10 मिनट का हिंदी का टाइपिंग टेस्ट करने वाले हैं और देखते हैं कि देखिए हिंदी में आपको 30 वर्ड प्रति मिनट जो है लाना है। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि क्या अगर हम आराम से धीरे धीरे भी करते हैं तो क्या 30 वर्ड प्रति मिनट का स्पीड आ पाता है। तो आप प्रयास करें कि आप एक्यूरेसी अपना मेंटेन करें और 30 वर्ड प्रति मिनट के हिसाब से आपको 10 मिनट में 300 शब्द जो है टाइप करना रहेगा और आसानी से जो है आप टाइप कर लेंगे। तो आइए इसको शुरू करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि स्पीड क्या आती है, उसके बाद इस पर जो है डिस्कशन करेंगे। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा देखिए, ये सिस्टम जो हैंग कर रहा है क्योंकि ये जो सॉफ्टवेयर थोड़ा सा पुराना है। फिर भी हम प्रयास कर रहे हैं कि इसमें जो है अच्छे से टाइपिंग किया जाए। देखिए वर्ड जो है थोड़ा सा मिस हो रहा है, लेकिन यहाँ पर ध्यान से देखने पर फिर जो है दिख जाएगा। तो आप वीडियो में जरूर अंत तक बने रहिएगा। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ये हैंग करने लगा है, लेकिन आपको इसमें भी जो है आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी। इसको आप देखिएगा, सारे वर्ड सही टाइप करना है। फिर भी आपको ये जो है सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम है।
तो देखिए यहाँ पर टाइपिंग पूरा हो गया है 10 मिनट का हिंदी का टाइपिंग। और देखिए इसके बाद स्पीड कितनी निकल कर आई है, अगर हम यहाँ पर देखें तो अगर 5 की स्ट्रोक वाला अगर हम फॉर्मूला देखें तो यहाँ पर स्पीड आया है, ग्रॉस स्पीड जो यहाँ पर आई है 42 वर्ड पर मिनट आई है हिंदी में, और जो नेट स्पीड है वो 39.2 पर वर्ड पर मिनट आई है। अगर हम बात करें यहाँ पर एक्यूरेसी की तो देखिए यहाँ पर 92% एक्यूरेसी आई है यहाँ पर। तो हिंदी में जो है इतना अगर आप एक्यूरेसी भी रखेंगे तो आपका सही रहेगा। और आपको सिर्फ 30 वर्ड प्रति मिनट टाइप करना है, और यहाँ पर देखिए 39 यानी कि 9 वर्ड जो है ज़्यादा टाइप हुआ है। तो अगर आपकी 35 से 40 के बीच में अगर स्पीड आ रही है घर पे, तो वहाँ पे जो है आप 30 वर्ड प्रति मिनट के हिसाब से 10 मिनट में 300 शब्द आसानी से जो है टाइप कर पाएंगे। अगर हम यहाँ पर बात करें कि यहाँ पर टोटल स्ट्रोक कितने हैं, ग्रॉस स्ट्रोक तो है देखिए 2130, और नेट स्ट्रोक जो है 1960 यहाँ पर है, जो कि काफ़ी अच्छा रहेगा। और टोटल टाइप वर्ड बात करें तो देखिए 453 वर्ड यहाँ पर जो है टाइप हुए हैं, बिल्कुल जो है टोटल टाइप जो है 453 टाइप हुए हैं, और सही जो टाइप हुए हैं वो 419। आपको केवल 300 वर्ड टाइप करना है तो आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। आप धीरे धीरे एक्यूरेसी का ध्यान रखते हुए टाइप करेंगे तो आपकी एक्यूरेसी 95 से भी ऊपर आएगी, और स्पीड जो है आपकी आराम से 30 से ऊपर आ जाएगी। बिल्कुल भी आपको एग्ज़ाम में कोई भी समस्या नहीं होगी। करना क्या कि आपको धीरे धीरे जो है आपको दिमाग शांत रख के टाइप करना है, और अभी आपके पास जितना भी समय मिल रहा है टाइपिंग करने का, आप जो है खूब मेहनत से टाइपिंग करिए। दोस्तों वीडियो को जरूर शेयर करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।